हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। वैसे आपको डिस्क्रिप्शन से पता ही चला होगा कि ये वीडियो किस बारे में है। ये एक्चुअली मेरे राइड का वीडियो है, जो मैं कुर्दी गोवा का एक ब्यूटीफुल विलेज है उस जगह गया था। वैसे तो गोवा बहुत सारी चीज़ों में फेमस है, जैसे बीचेस, ग्रीनरी, हिस्टोरिक प्लेसेस और स्प्रिंग्स। वैसे बहुत सारी चीज़ों में फेमस है। वैसे ही एक ब्यूटीफुल विलेज है जो मैं एक्सप्लोर करने के लिए गया था बाइक राइड पे। वैसे मेरे पास डोमिनार 400 है और मैं ऐसे वीकेंड राइड्स पे डिफरेंट जगह एक्सप्लोर करना चाहता हूँ और मुझे एक्सप्लोर करना बहुत पसंद है। इसलिए वैसे तो आप लोगों को भी बहुत पसंद होगा एक्सप्लोर करना डिफरेंट प्लेसेस। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं वैसे ऐसे ही और वीडियोस डालते रहूँगा और मैं आपको अपनी डोमिनार 400 भी इस वीडियो में दिखाऊँगा। सो स्टे ट्यून्ड। तो गाइस, ये है मेरी डोमिनार 400। इसको मैंने अपना पर्सनलाइज लुक दिया है। इसका खर्चा अराउंड 4 से 5 हज़ार आया मेरे को। चलते हैं राइड की तरफ। तो गाइस, आज हम जा रहे हैं कुर्डी गोवा। ये एक्चुअली एक गोवा का एक विलेज है जो ज़्यादातर समय पानी के अंदर होता है। मोस्ट ऑफ द मंथ्स ये पानी के अंदर ही होता है और ये सिर्फ समर के सीज़न में हम जा सकते हैं उस जगह। वो एक बहुत ब्यूटीफुल जगह है देखने में। गाइस, आप देख सकते हैं कितना शानदार रोड है। दोनों तरफ घना जंगल है। गर्मी के मौसम में भी यहाँ का टेम्परेचर बहुत कम होता है, तो उतनी गर्मी भी नहीं लगती है झाड़ियों की वजह से। सच में बहुत मज़ा आ रहा है चलाने में। जंगल के बीच से जाना कुछ अलग ही फीलिंग है। तो लेट्स गो, अब चलते हैं आगे राइड में। देखते हैं आगे कौन सा रोड मिलता है हमें और कैसा रोड मिलता है। तो यहाँ से हमारा ऑफ रोडिंग शुरू होता है और आप देख सकते हैं पूरा मिट्टी का रोड है, मिट्टी और पत्थर सिर्फ। जो इधर भी चलाने में बहुत मज़ा आता है। तो हमें दोनों तरह के रोड मिलते हैं, एक नॉर्मल और ये भी ऑफ रोडिंग भी थोड़ा मिलता है उधर जाने के लिए।
से कुर्डी स्टार्ट होता है। आप देख सकते हैं आगे पानी दिख रहा है। ये पूरा रास्ता ऐसा ही है, दोनों तरफ पानी और बीच से रास्ता। देखने में बहुत खूबसूरत है ये नज़ारा। सो अभी चलते हैं आगे। सच में बताऊं, इधर चलने में बहुत मज़ा आता है। इधर मुझे खड़े होकर चलाने का भी मौका मिला। एक्चुअल में ऑफ रोडिंग हो जाता है इधर। आप देख सकते हैं आगे एक मंदिर है बीच में। ये बारिश के दिनों में पूरा पानी के अंदर जाता है जगह, वो मंदिर तक पानी आता है और ये रास्ता पूरा पानी के अंदर होता है। आगे पहाड़ के पीछे एक्चुअली सालावनिम डैम है। सालावनिम डैम एक्चुअली गोवा का सबसे बड़ा डैम है, तो ये पानी उसी डैम से जाता है। चलो अभी हम आगे मंदिर की तरफ जाते हैं। वहाँ से नज़ारा देखने लायक है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर नज़ारा है। चारों ओर इसके तरफ पानी है। ये पूरे एक गांव हुआ करता था पहले, जो अभी पानी की वजह से पूरा डिस्ट्रॉय हो चुका है। ये थोड़े यहाँ के कुछ फोटोज हैं। बहुत ही शानदार जगह है ये, और आप देख सकते हो कितने शानदार फोटोज आते हैं। सनसेट व्यू भी कितना शानदार है। तो बहुत सारे अच्छे ब्यूटीफुल पिक्चर्स निकालने के बाद अभी जाने का वक्त हुआ है।
कुछ लोग यहाँ पे ड्रोन भी उड़ा रहे थे। सो लेट्स गो, अभी चलते हैं घर की तरफ।